Namaste. Today we will learn proper technique of Kapalbhati, how to practice it. Kapalbhati जो है एक शुद्धि क्रिया है और ये आपके साइनस को, आपके कफ को कम करता है. So everybody keep right palm on the stomach. राइट पाम को स्टमक पे रखिए. जब आप श्वास बाहर छोड़ेंगे पेट को अंदर की तरफ लीजिए, लाइक दिस. एंड एक्सलेशन शुड बी लिटिल फोर्सफुल. थोड़ा सा फोर्स लगाते हुए ब्रीद आउट कीजिए. बिगिनर शुड परफॉर्म एटलीस्ट 20 स्ट्रोक्स इन द बिगिनिंग. ओके, 10 to 20 स्ट्रोक्स करना चाहिए जो बिगिनर्स हैं. नाउ फॉर द इंटरमीडिएट प्रैक्टिशनर यू शुड गो लिटिल मोर फास्टर. थोड़ा और फास्ट कर सकते हो आप. आफ्टर फोर्सफुल कपालभाति देयर इज अ नेचुरल पॉज. Feel that pause. Feel the automatic retention of breath.